व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, आज वाली वीडियो में हम करेंगे अनबॉक्सिंग इस बॉक्स की। सो हाँ, मेरे पास फ्लिपकार्ट से एक बॉक्स आया है जो मैंने ऑर्डर करा है खास करके आपके लिए। मतलब ये है एक व्लॉगिंग ट्राइपॉड। यस गाइस, आपने सही सुना, ये एक व्लॉगिंग ट्राइपॉड है जो मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करा है ताकि मेरी व्लॉगिंग और अच्छी बने। और अगर आपने मेरा पिछला व्लॉग नहीं देखा है जो मैंने मेरी नानी के घर पे बनाया था मंदिर का, वो आप जाके ज़रूर से देखना, उसको लाइक करना। तो फटाफट से बिना टाइम वेस्ट करे हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। पैकेजिंग बहुत खतरनाक दी है। Let's go। उसी के साथ यहाँ पे अनबॉक्स हो चुका है। यहाँ से हमारे पास निकलता है एक ट्राइपॉड का बॉक्स और साथ ही में एक माइक। सबसे पहले अपन आपको माइक खोल के बताते हैं। इस तरीके का ये माइक आपको देखने को मिल जाएगा और एंड में मैं आपको इसकी पूरे टोटल की प्राइस बता दूंगा। इस तरीके से आपको ये माइक जो है ये देखने को मिल जाता है। ये शर्ट के यहाँ पे ऐसे टक्ड हो जाता है, मैं आपको बता देता हूँ। और फिर इसको जैक को फोन में लगाना रहता है, फिर आवाज और क्लियर आती है। एक बार आपको लगा के बताता हूँ। तो इस तरीके से जैक लग जाता है। तो अब आपको मेरी आवाज काफी ज्यादा क्लियर आ रही होगी क्योंकि मैंने ये माइक जो लगा रखा है। अब मैं इसको फटाफट से निकाल देता हूँ। अब हम बढ़ते हैं ट्राइपॉड की तरफ। इसे अपन फटाक से अनबॉक्स कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में आते, काफी हैवी है। क्वालिटी एक बार देखते हैं। वाओ, आप देख सकते हैं इस तरीके का ट्राइपॉड आता है। पूरा मेटेलिक रहता है, मतलब थोड़ी जगह प्लास्टिक रहता है, बाकी पूरा मेटल रहता है और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया भी है। ड्यूरेबल भी लग रहा है और बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है। हमें फटाफट से आपको इसके फीचर्स बताना। फर्स्ट हमें यहाँ से इसको ऐसे ओपन करना है, ऐसे। फिर यहाँ पे दो लॉक, फिर यहाँ पे अरे यार, फिर यहाँ पे तो लॉक दिखेंगे। इसको अपन को ओपन करना है इस टाइप से और फिर यहाँ से इसको से खींच के बीच में फ़ोन लगाना है ना। ये हो जाने के बाद आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं, जैसा आप चाहें इस हिसाब से अपना एडजस्ट कर सकते हैं। और फिर यहाँ से ऐसी ब्लॉगिंग, साथ में एक रिमोट भी मिलता है जो फ़ोन से कनेक्ट हो जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि जब फ़ोन इतना पास में रहेगा, जैसे फ़ोन यहाँ पे रहेगा तो हाथ से कर लेंगे, पर ये पास वाला नहीं, ये एक सेल्फी स्टिक का भी काम कर सकता है। यस गाइस, आप देख सकते हैं ये इस तरीके से सेल्फी स्टिक भी बन जाता है। काफ़ी लॉन्ग और ड्यूरेबल मेटेलिक आता है। और फिर यहाँ से अपन सेल्फीज़ वगैरह इसको से नीचे कर लो, फिर सेल्फीज़ वगैरह भी ले सकते हैं। इसके काम भी आ जाता है। देन अगर अपन को कुछ ग्रुप फ़ोटो लेनी है और कोई मिल नहीं रहा है जो उसे फ़ोन पकड़ के खींचे, तो उसके लिए यहाँ पे आपको 3 स्टैंड मिलते हैं जिसको यूँ लगा के आप आराम से अपनी फ़ोटोज़ वगैरह खींच सकते हैं। अब मैं आपको एक बार इस पर स्विच होके बताता हूँ कि कैसी फीलिंग्स आती है। सो गाइस, अभी हम शिफ्ट हो चुके हैं हमारे ट्राइपॉड पे और अब वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छी और ड्यूरेबल आ रही होगी। और अभी आपको मेरे बाल भी बहुत आगे आते हुए दिख रहे हैं क्योंकि मैं अभी जस्ट नहा के आया हूँ और बाल बहुत सिल्की है मेरे। और इस पर आपको सारी इंस्ट्रक्शंस वगैरह दिख जाएगी कि इसको कैसे यूज़ करना है। अब मैं फटाफट से इसको स्विच कर देता हूँ सेल्फी मोड पे। गाइस, इसी के साथ यहाँ पे हम स्विच हो चुके हैं सेल्फी मोड पे, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और काफ़ी ज़्यादा वाइड भी आपको देखने को मिल सकता है इस वाले मोड में। बाकी ये बहुत ज़्यादा हैवी क्वालिटी का, मेरा फ़ोन इतना भारी है फिर भी इसको अच्छे से वो कर पा रहे, मतलब इसको क्या कहते हैं, अच्छे से पकड़ पा रहे। तो चलो अब मैं आपको स्विच करके बताता हूँ सीधा व्लॉगिंग कैमरा पे। ओ गाइस, इसी के साथ हम शिफ्ट हो गए हैं हमारे व्लॉगिंग कैमरा पे। सो कैसा लगा आपको ये वाला ट्राइपॉड? तो फटाफट से चलते हैं हमारे सेट पे। सो गाइस, हम वापस
गाइस हम वापस आ चुके हैं व्लॉग में। सो अब मैं आपको इसकी प्राइसिंग के बारे में बता देता हूँ। ये मुझे पड़ा था अराउंड 450 to 300, नहीं सॉरी 450 to 400 ऐसा ही कुछ पड़ा था मेरे को। ये ट्राइपॉड काफ़ी अच्छा है, अगर आप ब्लॉगर हो या फिर अनबॉक्सिंग की वीडियोस करते हो तो आपको ज़रूर इसको बाय करना चाहिए। काफ़ी अच्छा है और काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी भी है। तो अगर आपको आज वाले वीडियो हमारा पसंद आया होगा तो फटाफट से हमारे वीडियो को जाकर लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन को ऑल कर देना, ताकि हमारी नई वीडियोस जब भी आए तब आपको नोटिफिकेशन आ जाए कि हमारी इस दिन नई वीडियो आएगी या फिर आ रही है या फिर आ गई। तो आज वाली वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।